जब तुम्हें लगने लगे कि तुम्हारा मजाक बन गया है, अच्छाई के बदले तुम्हें छल दिया गया है, किसी से कुछ कहना तुमको व्यर्थ लगने लग जाए, खामोशी में बैठ जब तुम्हारे चेहरे पे वो छोटी सी मुस्कान आए, तो बस एक बात याद रखना, एक दिन प्रभु स्वयं कर्मों का परिणाम बन के आएंगे। तुम्हारे चुप रहने का मतलब वो इस दुनिया को समझाएंगे। तुम्हारी आंखों